भाभी क्या कर रही हो? अरे भाभी इतना मत उछलो। मैं ऐसे खाली नहीं बैठ सकती। कम ऑन, कम ऑन, यस मैं तुम्हें करता हूँ बस। यस अरे भाभी इतना मत उछलो, क्या बहुत प्रेशर लग रहा है। कम ऑन, आपको Yes, come on. नहीं है तो आप आराम से कर लो। यस। भाभी नहीं नहीं नहीं, ये क्या कर रही हो? वो मैंने इंग्लिश पिक्चरों में देखा था। नहीं नहीं भाभी, वो नहीं, प्लीज देखो, आपको आता भी नहीं है करना और आपके दांत भी नोकीले हैं, लग गए तो लेने के देने पड़ जाएंगे।